कमाल का ये ब्लूटूथ है और फाइनली ये हमारा हाथ में आ चुका है। सो गाइज इसका करेंगे अनबॉक्सिंग एंड गाइज इसका बिल्ड क्वालिटी वगैरह देख सकते हो गाइज, कमाल का फुल्ली प्रीमियम वाला लुक दे रहा है। एंड इनके साथ हमें बहुत सारा चीज़ मिलता है, सो गाइडलाइंस एंड डाटा केबल वगैरह एंड बहुत सारी चीज़ मिलता है। तो इन सबको हम लोग साइड में करते हैं एंड यहाँ पे आप देख सकते हो गाइज ये ब्लूटूथ फुल्ली प्रीमियम लग रहा है गाइज। लाइटिंग वगैरह देख सकते हो गाइज, कमाल का है। एंड यहाँ पे छोटा सा डिस्प्ले भी है जो चार्जिंग समय यहाँ पे शो होता है। एंड गाइज मतलब बिल्ड क्वालिटी तो बहुत कमाल का है गाइज, एंड देखने से फुल्ली रोबोटिक वाला फील आ रहा है। ऑसम भाई, अगर आपको भी इस ब्लूटूथ को ऑर्डर करना है तो इस वीडियो को 1 के लाइक तक पहुंचा दो एंड शेयर वगैरह करो। मैं इसका ऑर्डर लिंक कमेंट में एंड डिस्क्रिप्शन में पिन कर दूंगा।